क्या आप बार बार छींक, नाक बहने, गले की इन्फेक्शन, खांसी या सांस लेने से होने वाली प्रॉब्लम से परेशान हैं? ये केवल सीजनल प्रॉब्लम नहीं है, ये एलर्जी है। इसका कारण बाहरी वातावरण नहीं, आपके शरीर के अंदर की प्रॉब्लम है। होम्योपैथी में इसका स्थायी इलाज संभव है। होम्योपैथी एलर्जी को दबाती नहीं है, ये उसके कारण को ठीक करती है और बॉडी की इम्यूनिटी को बैलेंस करके उसे परमानेंटली ठीक करती है। 36 सालों से एक्सपीरियंस डॉक्टर, जिनके इलाज से हजारों लोग ठीक हुए हैं। डॉक्टर के लाडुना, MD होम्योपैथी, PhD इन साइकोलॉजी। एड्रेस: द लादुना होम्योपैथी क्लिनिक, B2/426 चित्रकूट, वैशाली नगर, जयपुर। पिन कोड 302021। मोबाइल नंबर 9680080841। लैंडलाइन नंबर 01412440515।